हाँ जी, नमस्कार जी। हाँ। मैं ये पूछ रहा था वो दवाई उसको दी थी तो अभी कैसी तबीयत है उसके बच्चे की? हाँ, दवाई चल रही है, खाई है उन्हें दवाई। तो कुछ अंतर है अभी? हाँ। हुँ? है। कुछ अंतर है अभी? हाँ, वैसे बता रही है, खांसी को दस्ता है ना, कि अब वो तो नहीं। अच्छा, और वीकनेस में भी अंतर होगा? हाँ, वैसे भी शरीर अब तो खिलता भी शरीर है ना, उस दिन तो बस इसी शरीर है उनका। और भूख भी लग रही होगी अब उसको? हाँ, अरे सवेरे में कहीं अभी न पहले एक बर्फ वाला आ गया देखने, बेचारी मम्मी मुझे बर्फ दिला रहे हैं, अभी डिब्बा का बर्फ। नहीं, नहीं, ये बर्फ़ वग़ैरह मत दिलवाना अभी। ये उल्ट मतलब एकदम से हाँ, नुकसान करेगी अभी। मैंने की बर्फ मत खाना, मैं डॉक्टर साहब से बोल दूंगी मैंने की। हुँ। कहने अभी इसको लगे। दही, हाँ। चावल, बर्फ़, ठंडी चीज़ें मत खिलाना, ठीक है? हाँ हाँ, देख हाँ। तो वो मन की रखी है मैंने। मैंने हुँ, इनकी सही है, मैंने कही तुम। हुँ। हाँ, फिर मैं कह रही हूँ ना, हाँ ठीक है, मैंने अब ठीक बढ़िया है जन, ठीक है जन, नॉर्मल है ना, खूब बढ़िया जन, खा नहीं, लिए कोई अभी ऐसी बात आपका ना ये है। बताओ, दवाई लेते हुए 2 दिन हुए हैं ना अभी? हाँ भाई, ठीक है ज़्यादा, फिर। हाँ, ज़्यादा समय तो हुआ नहीं है। 2-3 दिन हाँ में आप पहले से काफ़ी आराम ये लगा लो। 1 महीने से आपकी अंग्रेज़ी दवाई चल रही थी। अंग्रेज़ी हाँ दवाई अंग्रेज। से इसका शरीर एकदम से टूट रहा था और कमज़ोरी बहुत आ रही थी। हाँ, कमजोरी बहुत है इनकी। हाँ, तो हाँ अब क्या था, इसी वजह से मैंने जाँचें वगैरह करा ली। मैंने कहा अब एक बार वो पता चल जाए खून की क्या स्थिति है। ठीक है? हम्म, तो करा लो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फिर दवाई दी तो अब आराम है, क्योंकि इन दवाइयों को साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सबसे पहली बात ये है। नहीं आराम ही वैसे तो। करेगी, नुकसान नहीं करेगी कोई भी। हाँ, खा रही है दवाई में तो खा रही है। ठीक है। और ये अंजीर ठीक। मुनक्का दे दिए थे उसको? हाँ, वो चल रही है, अंजीर भी ले आई तो जो कह रही थी, वह कल मैं नहीं खा रही, मैं क्यों ना खावेंगी। हम्म। खाओ नहीं। तो नहीं, वो लेके आए फायदा मैंने। करेंगे, भिगो के देना उसको। हाँ, मैंने तो कह दी, मैंने खाओ बगैर के नहीं है। ठीक है। मैंने इसलिए हाँ। मैंने फोन कर करा, मैंने पता कर लो